So today we are here at Dera and we came here to do our breakfast over here because I know, because like the last time I visit this place, I just visited with my one of my friend, and so today we have visited just to have the chicken cheese paratha. So here you go, and this is their menu. So उन्होंने मुझे कहा कि द फेमस चिकन चीज़ पराठा इज़ कोई विच वन इट वाज लाइक चिकन रेशमी पराठा एंड कुछ चटपटा करके कोई चिकन चीज़ पराठा, चिकन रेशमी पराठा और समथिंग, बट आई रियली लाइक इट, सो आई वाज प्लानिंग टू ऑर्डर simple paratha, simple chicken paratha. That's what I'm planning. Okay, let's see. Okay, what will I order? Order किया है. It is chicken mughlai cheese paratha. I guess there's a mushroom in it as well. No, there's no mushroom. You can see. ये कितना खूबसूरत लग रहा है and I like it. लेकिन इनकी जो मुझे आज थोड़ा सा ये हुआ कि इनकी सर्विसेज काफ़ी अच्छी होती थी, और नहीं दिस इज़ नॉट, सर्विसेज काफ़ी अच्छी थी। आज मुझे इनकी सर्विस बिल्कुल जो है वो समझ नहीं आई है, बिकॉज़ हमने 30 मिनट से हम इस चीज़ का सिर्फ इतने से चीज़ पराठा का इंतज़ार कर रहे थे। इनका मुगलाई मशरूम चीज़ पराठा इतना पसंद आया है कि हमने सोचा कि एक और मंगवाया जाए। दिस टाइम वी ऑर्डर सिंपल चिकन चीज़ पराठा, और मुझे ये चिकन चीज़ पराठा, इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है, नो डाउट। तो अब हम इसको ट्राई करेंगे। लास्ट वाला तो इट वाज सो यम, और मेरी एक्सपेक्टेशंस इससे भी यही है कि बहुत अच्छा होगा। तो ये मैंने इसके साथ एक रायता दिया जो कि लास्ट टाइम भी दिया था, एंड इट इज़ फन। तो लेट्स ट्राई इट नाउ। थैंक यू।